لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جس نے مجھ پر 10 مرتبہ صبح اور 10 مرتبہ شام درود پاک پڑھا اسے قیامت کے دن میری شفاعت ملے گی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، عاشقان رسول، یہ ذہن میں رکھیے کہ جو بھی کام کیا جائے اس کے لیے اچھی اچھی نیتیں ہونی ضروری ہے۔ جتنی اچھی نیتیں زیادہ ہوں گی اتنا ثواب بھی زیادہ ہو، جبکہ فی نفس ہی وہ کام ایسا ہو کہ جو شرعاً جائز ہو۔ جیسا مسجد میں نماز پڑھنی ہے، اب چلا، یہ چلنا جو ہے ایک ایک قدم جو ہے یہ ثواب ہے، لیکن نیت کے بغیر اس کا ثواب ملے گا نہیں۔ وضو یہ نماز کے لیے ہے ضروری، لیکن چونکہ یہ بھی عبادت غیر مقصودہ کے زمرے میں آتا ہے یہ وضو، تو اس لیے اس پر بھی نیت کریں گے تو ثواب ملے گا، وضو ہو جائے گا، نماز بھی پڑھ سکتے ہیں اس سے، لیکن ثواب وضو کرنے کا نہیں ملے گا جب تک نیت نہ ہو۔ اور جو عبادت مقصودہ ہوتی ہے اس میں تو نیت نہیں کی تو وہ سرے سے ہوگا ہی نہیں، جیسے نماز کی نیت نہیں کی تو نماز ہوگی ہی نہیں، تو اس لیے وہ حج کے سفر کے لیے یہ ساری نیتیں کرنی ہوں گی۔ رفیق الحرمین میں 56 نیتوں کا بیان ہے، یہ کافی نہیں ہے، 56 بہت ساری کی جا سکتی ہیں، جس کو علم نیت ہو وہ کر سکتا ہے، لیکن اس کے لیے معلومات بھی تو ہو نا، علم دین ہو، علم نیت ہو کہ نیت کہاں کی جا سکتی ہے کہاں نہیں کی جا سکتی، کی جا سکتی تو کیا نیت کی جا سکتی ہے۔ میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جس کام میں 10 نیتیں کی جا سکتی ہوں اس میں صرف ایک نیت پر اکتفا کرنا یہ حماقت ہے، کہ اتنا ثواب اس نے ضائع کر دیا، 10 نیتیں کرتا تو ثواب بہت بڑھ جاتا اس کا۔ باپا، یہ جو نیتیں ہیں یہ جب گھر سے روانہ ہوں گے اس وقت کرنی ہیں، یا آج یہ آئے ہوئے ہیں یہ آج بھی اس سفر حج کی نیت کر سکتے ہیں؟ دیکھا نا، موقع موقع سے ہوتا ہے، فارم لینے کی نیتیں، جانے کی نیتیں، فارم پر کرنے کی نیتیں، جمع کروانے کی نیتیں، موقع موقع کی نیتیں، تو قدم قدم پر بہت ساری بن جائیں گی۔ تو یوں تو 56 نیتیں اور میں چند نیتیں عرض کر دیتا ہوں۔ تو نیت پہلی، صرف رضا الہی عز و جل کے لیے حج کروں گا۔ قبولیت کے لیے اخلاص شرط ہے، اور اخلاص حاصل کرنے میں یہ بات بہت معاون ہے کہ ریاکاری اور شہرت کے تمام اسباب ترک کر دیے جائیں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، لوگوں پر ایسا زمانہ آئے گا کہ میری امت کے اغنیا یعنی مالدار سیر و تفریح کے لیے، اور درمیانہ درجے کے لوگ تجارت کے لیے، اور قرا یعنی قاری دکھانے اور سنانے کے لیے، اور فقرا مانگنے کے لیے حج کریں گے۔ نیت نمبر 2، اس آیت مبارکہ پر عمل کروں گا، وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، ترجمہ کنز الایمان، حج اور عمرہ اللہ کے لیے پورا کرو، تو اس میں عمرے کا بھی تذکرہ ہے۔
हाजी के लिए एक नियत ये, अल्लाह अज़्ज़ा वजल की इताअत की नियत से इसमें कुरआनी, वलिल्लाहि अलन्नासि हज्जुल बैत मन इस्तत्वा इलैहि सबीला, और अल्लाह के लिए लोगों पर इस घर का हज करना है जो इस तक चल सके, पर अमल करने की सआदत हासिल करूँगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की पैरवी में हज करूँगा, वालिदैन की रजामंदी ले लूँगा, और बीवी शोहर को रजामंद करें, मकरूज जो अभी कर्ज़ अदा नहीं कर सकता तो उस कर्ज ख्वाह से भी इजाज़त ले, अगर हज फ़र्ज हो चुका है तो इजाज़त न भी हो तब भी जाना होगा। हाँ, उम्रा या नफली हज के लिए वालिदैन से इजाज़त लिए बगैर सफ़र ना करें। यह बात गलत मशहूर है कि जब तक वालिदैन ने हज नहीं किया औलाद भी हज नहीं कर सकती, यानी माँ बाप ने हज ना किया हो तब भी हज फ़र्ज होने की सूरत में औलाद को हज करना होगा। चलते वक्त घर वालों और रिश्तेदारों और दोस्तों से कसूर माफ़ करवाऊँगा, इनसे दुआ करवाऊँगा, ज़बान और आँख वगैरह की हिफाजत करूँगा। नसीहतों के मदनी फूल सफ़ा 29 और 30 पर है, हदीस पाक में अल्लाह अज़्ज़ा वजल फरमाता है, ऐ इब्ने आदम, तेरा दीन उस वक्त तक दुरुस्त नहीं हो सकता जब तक तेरी ज़बान सीधी ना हो, और तेरी ज़बान तब तक सीधी नहीं हो सकती जब तक तू अपने रब अज़्ज़ा वजल से हया ना करे। नंबर 2, जिसने मेरी हराम करदा चीज़ों से अपनी आँखों को झुका लिया यानी उन्हें देखने से बचा, मैं उसे जहन्नम से अमान यानी पनाह अता कर दूंगा। अपने लिए और तमाम मुसलमानों के लिए दुआ करता रहूंगा। नंबर 13, ये नियतें बयान कर रहा हूँ, हाँ, सबके साथ अच्छी गुफ्तगू करूंगा और हसब हैसियत मुसलमानों को खाना खिलाऊंगा। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मबरूर हज का बदला जन्नत है। अर्ज़ की गई, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हज की मबरूरियत किस चीज़ के साथ है? फरमाया, अच्छी गुफ्तगू और खाना खिलाना। एक नियत ये भी करे, परेशानियाँ आएंगी तो सब्र करूँगा। इमाम गजाली अलैहि रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, माल या बदन में कोई नुकसान या मुसीबत पहुँचे तो उसे खुशदिली से कबूल करें, क्योंकि ये इसके हज मबरूर की अलामत है। तमाम खुशअकीदा मुसलमान अरबों से वो चाहे कितनी ही सख्ती करें, मैं नरमी के साथ पेश आऊँगा। बाज़ लोग अरबों को बहुत बुरा भला बोलते रहते हैं, वहाँ वो बहार शरीयत के जुज़िए पर गौर फरमाएं। बहार शरीयत जिल्द 1 हिस्सा 6 सफ़ा 1060 पर है, बद्दुओं और सब अरबियों से बहुत नरमी के साथ पेश आए, अगर वो सख्ती करें भी तो अदब से तहम्मुल यानी बर्दाश्त करें, इस पर शफाअत नसीब होने का वादा फरमाया, खुसूसन अहले हरमैन, खुसूसन अहले मदीना। अहले अरब के अफ़आल पर एतराज़ ना करें, न दिल में कदूरत यानी मेल लाए, इसमें दोनों जहां की सआदत है। भीड़ के मौके पर भी लोगों को अजियत न पहुँचे इसका ख्याल रखूँगा, और अगर ख़ुद को किसी से तकलीफ़ पहुँची तो सब्र करते हुए माफ़ कर दूँगा। हदीस पाक में है, जो शख्स अपने गुस्से को रोकेगा अल्लाह ताला क़ियामत के रोज़ उससे अपना अजाब रोक देगा। मुसलमानों पर इंफरादी कोशिश करते हुए नेकी की दावत देकर सवाब कमाऊँगा, सफ़र की सुन्नत और आदाब का हत्तल इम्कान ख्याल रखूँगा, एहराम में लब्बे की खूब कसरत करूँगा। जब जब किसी मस्जिद खुसूसन मस्जिदैन करीमैन में दाखिला नसीब हुआ, नफली एहतिकाफ़ की नियत करके सवाब कमाऊँगा। अब देखो, इस नियत से ये नहीं होता कि अब सब मस्जिदों में गए तो अब नियत हो चुकी है, एहतिकाफ़ी तो मैंने पहले कर लीजिए, मैं सब में करूँगा। इस नियत का सवाब मिलेगा कि मैं नियत करूँगा, ये नियत करने की नियत है, एहतिकाफ़ की नियत नहीं है ये। तो अगर अब नियत करना भूल भी गए तो इस नियत करने की जो नियत की थी इसका सवाब मिलेगा। इसी तरह ये सारी पीछे की नियतें, इनमें भी इस कायदे को महफूज रखिएगा। काबा मुशर्रफा पर पहली नज़र पड़ते ही दुरूद पाक पढ़कर दुआ मांगूंगा।
अब खुदा ना खास्ता दुआ मांगना भूल गया, दुरूद पाक पढ़ना भूल गया, नज़र पड़ी तो इस की हुई नीयत का सवाब मिलेगा। और ये नीयत ज़रूरी नहीं है कि अहराम बांध कर करें, ये अभी से करें। मैं भी ये नीयत करता हूँ, काबा मुशर्रफा पर पहली नज़र पड़ते ही दुरूद पाक पढ़कर दुआ मांगूंगा, भले 10 साल के बाद जाऊँ। एक मिसाल है, जब भी जाएंगे इंशाअल्लाह हमारी नीयत है कि काबा मुशर्रफा पर पहली नज़र पड़ेगी तो दुरूद शरीफ पढ़ के दुआ मांगेंगे। तो ये बहुत सारी नीयतें हैं जो हम सब कर सकते हैं, अगरचे इस साल हमारी हाज़िरी फ़िलहाल यानी कि हम पर ज़ाहिर नहीं है, कोई बईज़ नहीं, असबाब हो जाए। हाँ, जब बुलाया आका ने खुद ही इंतज़ाम हो गए, तो नीयतें कर लेने में सवाब मिलेगा इन नीयतों का। सरकार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बिलखसूस 6 मकामात यानी सफ़ा, मरवा, अरफात, मुज़दलिफा, जमराए ऊला, जमराए वस्ता पर दुआ के लिए ठहरे। मैं भी अदाए मुस्तफ़ा की अदा की नीयत से इन जगहों में जहाँ जहाँ मुमकिन हुआ वहाँ रुक कर दुआ मांगूंगा। ये उमूमन सब जगह पर रुक कर दुआ मांगी जाती है, लेकिन अब अगर अदाए मुस्तफ़ा की अदा की नीयत करेंगे तो सवाब एक नीयत का बढ़ जाएगा, इसलिए नीयतों में फ़ायदा होगा आपको। ये वहाँ भी नीयतों पर नज़र डालते रहिएगा तो मौके मौके से आपको नीयतें मिलती जाएंगी। दुआ में भी नियत करनी होगी कि अल्लाह ताला का हुक्म है कि दुआ मांगो तो मैं दुआ मांगता हूँ, चलो ये सब नहीं याद आता तो इतना नियत कर ले कि मैं सवाब के लिए दुआ मांग रहा हूँ, अब दुआ शुरू कर दे, अल्लाह को राज़ी करने के लिए दुआ मांग रहा हूँ, ये भी नियत काफ़ी है। ज़्यादा अगर जहन बनता है तो ये दुआ में नियत कर ली जाए कि अल्लाह और रसूल का हुक्म है इसलिए दुआ मांगता हूँ, तो अल्लाह और रसूल का हुक्म तो है दुआ मांगने का, सुन्नत है इसलिए दुआ मांगता हूँ, तो आका की सुन्नत भी है दुआ मांगना। तो अगर जहन होगा तो दुआ करते वक्त दीगर मौके पर इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल नियतों का हुजूम आपकी तरफ हो जाएगा जबकि जहन बने। तो नियतें करने वाले हम बनेंगे तो इंशाअल्लाह नियतें ही नियतें इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। तवाफ़ व सई में लोगों को धक्के देने से बचता रहूँगा, बाद लोग जल्दी जल्दी में धक्के बहुत मारते हैं, मुसलमान को ईज़ा पहुँचाना तौबा तो जान बूझ कर किसी को इस तरह धक्के देना कि ईज़ा पहुँचे बंदे की हक तलफी और गुनाह है, तौबा भी करनी होगी और जिसको ईज़ा पहुँचाई उसे मुआफ़ भी कराना होगा। बुज़ुर्गों से मनकूल है एक दांग की यानी मामूली सी मकदार अल्लाह ताला के किसी नापसंदीदा फ़ेल को तर्क कर देना मुझे 500 नफली हज करने से ज़्यादा पसंदीदा है। सआदत समझते हुए सवाब की नीयत से मदीना मुनव्वरा ज़ादहल्लाह शरफ़ों व तअज़ीमा की ज़ियारत करूँगा। यूँ मदीने की भी काफ़ी नीयतें इसमें लिखी हुई हैं, तो इंशाअल्लाह रफ़ीकुल हरमैन साथ हुई और आप नीयतें करते रहेंगे, कुछ नीयतें अभी से कर लीजिए लेकिन बाद में भी करनी होंगी, तो इसको आप देख लीजिएगा। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। बाई एयर जाने के लिए जो जो लवाजिमात करने होते वो आपको पहले ही करने होंगे। ये बहुत प्यारे मदनी फूल रफ़ीकुल हरमैन में लिखे हुए हैं, इनमें से कुछ अर्ज़ करता हूँ। ज़रूरियात सफ़र का रवानगी से 3-4 दिन कबल ही इंतज़ाम कर लीजिए, नीज किसी तजर्बाकार हाजी से मशवरा भी फरमा लीजिए। अपने वतन से फल या पके हुए खाने के डिब्बे, मिठाई वगैरह, ग़िज़ाई अशिया साथ ले जाने की हाजियों को गवर्नमेंट की तरफ से ममानत है। मक्का मुकर्रमा ज़ादहल्लाह शरफ़ व तअज़ीमा की रिहाइश गाह से मस्जिदुल हराम पैदल जाना होगा, इसमें और तवाफ़ो साई में सब मिलाकर तकरीबन 7 किलोमीटर बनते हैं। नीज मीना, अरफात और मुज़दलिफा में भी काफ़ी चलना होगा, लिहाजा हज के बहुत दिन पहले से रोज़ाना 1.5 घंटा पैदल चलने की तरकीब रखिए, और अगर इसकी मुस्तकिल आदत बना ली जाए तो सेहत के लिए इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल बेहद मुफीद है, वरना एकदम से बहुत ज़्यादा पैदल चलने के सबब
हज में आप आजमाइश पर पढ़ सकते हैं। अब यहाँ तो बगैर स्कूटर के मस्जिद में नहीं जाते, ज़रा थोड़ा चलने की ज़रूरत पड़ी तो स्कूटर या कार। हमारे यहाँ पैदल चलने का रुझान कम, इसलिए यहाँ से पैदल चलने की प्रैक्टिस कर लीजिए, इससे एक फ़ायदा ये होगा इंशाल्लाह कुछ वज़न भी कम हो जाएगा अगर ज़्यादा होगा तो। अच्छा बाबा, अगर ये नहीं है तो कि चलें, उमरा भी हो जाएगा, हज भी हो जाएगा, थोड़ा फ्रेश भी हो जाऊँगा, मसरूफ लाइफ है, थोड़ा रिलैक्स भी हो जाएगा और वज़न भी कम हो जाएगा, थोड़ी वॉक भी हो जाएगी, यहाँ तो वॉक होती नहीं है, वहाँ वॉक भी हो जाएगा, अब ये सारी नीयतें जमा कर ली, अभी तो आपने नीयतों का बयान किया, तो ये नीयतें अगर किसी की शामिल हो तो क्या होगा? हज और उम्रे को ज़िमनन, इसने ऐसा आपके जुमले से ये है कि वो ज़िमनन हज और उम्रा भी हो जाएगा और इस यूँ भी हो जाएगा, इस बहाने यूँ भी हो जाएगा। एक आदमी अमरीका, लंदन, पेरिस जाता है, इससे वो भी यही तफरी के लिए जाता है, थोड़ा फ्रेश फ्रेश होने के लिए जाता है, तो अगर ये आदमी हज पे जाए तो मदीना मदीना बाबा। नियत पर है कि अगर अमरीका और लंदन इसलिए जाता है कि वहाँ नेकी की दावत देगा, जैसे मदनी काफिला जी, तो अब अगर कोई मदनी काफिले में अमरीका जाता है नेकी की दावत देने के लिए, वो तो सवाब का हकदार है, कदम कदम पर उसको नेकियाँ मिलेंगी। और कोई हज या उम्रे पर जाता सिर्फ इसलिए कि सेहत अच्छी हो जाएगी, फ्रेश हो जाएगा, तो ना सवाब ना गुना। तो ये हज और उम्रे वाले से तो वो बेहतर है ना कि जो नेकी की दावत के लिए गया, जबकि हज और उम्रे वाला नेक सवाब के लिए नहीं जा रहा, सिर्फ तिजारत के लिए जा रहा है, सिर्फ बिजनेस के लिए। लोग बिजनेस वीज़ा ले ही रहे ना, बिजनेस वीज़ा निकालते हैं, तो अब ये कि वो बिजनेस करते हैं, आते जाते हैं, तो अब अगर सवाब की नियत करेंगे कि उम्रे के लिए जब जाएंगे तो सवाब की नियत तो आमतौर पर बनी जाती है, तो अब ये कि नियत है तो सवाब मिलेगा, नहीं मिलेगा नहीं बनेगी नियत तो सवाब नहीं मिलेगा। ठीक, तो इसलिए ऐसी नियतों को शामिल करते हुए थोड़ा गौर कर लिया जाए कि मेरा वज़न भी कम हो जाएगा, सेहत भी दुरुस्त हो जाएगी, थोड़ा घर के झंझट से भी जान छूटेगी, टेंशन फ्री होकर मैं थोड़ा खुली फ़ज़ा में सांस लूँगा। शॉपिंग की भी नियत होती है? शॉपिंग तो फरमाइशें होती है, ये भी लाना वो भी लाना, ये सब ज़िमनी होता है, असली मुराद हाज़िरी उस पाक दर की है। लेकिन लोगों की नियत आमतौर पर हज ही की होती है, फिर ज़िमनन फरमाइश होती है ये भी लाना वो भी लाना, कोई अर्ज नहीं है। अगर अच्छी नीयत से मुसलमानों की दिलजोई के लिए या अपने ख़ानदान वालों के साथ सिले रहमी के लिए ले आएगा तो इसका भी सवाब मिलेगा, इन नीयतों का भी, ये लाना भी कार्य सवाब होगा इसके लिए। तो जो फरमाइशें घर वालों ने की, ख़ानदान वालों ने की, तो उसमें नीयत कर ले सिले रहमी की, कि घर वालों के साथ उसने सलूक की नीयत से ले जा रहा हूँ, जबकि वो चीज़ लाना ले जाना जायज़ तरीके पर हो और फी नफ्से ही वो चीज़ भी जायज़ हो, बात चीज़ें भी नाजायज़ होती हैं जो लाना ले जाना जिनका आजकल आम है। तो इस बहाने आपकी तरफ से कोई अच्छी नीयत मिल गई, खजूरें लाते हैं, तस्बीहां लाते हैं, इसमें नीयतें करें कि मैं मुसलमानों को ये तबर्रुक दूंगा, इनका दिल खुश करूंगा। सिले रहमी की आपने, सिले रहमी ये अलग, जबकि रिश्तेदार को देगा तो सिले रहमी की नीयत बढ़ जाएगी ना, ये भी कर ले। कम खाने की आदत डालिए, फ़ायदा ना हो तो कहना, खुसूसन 5 अय्याम हज में हल्की फुल्की ग़िज़ा पर कनाअत कीजिए ताकि बार बार इस्तिंजा की हाजत ना हो, खुसूसन मीना, मुज़दलिफ़ा और अरफात के इस्तिंजा खानों पर लंबी लंबी कतारें लगती हैं। इस्लामी बहनें हज्जने कांच की चूड़ियाँ पहन कर तवाफ ना करें, भीड़ में टूटने से खुद अपने और दूसरे के ज़ख्मी होने का अंदेशा है। इस्लामी बहनें ऊंची एड़ी की चप्पलें ना पहने के रास्ते में पैदल चलने में परेशानी होगी। अगर आप बोलोगे पैसे बहुत हैं हम गाड़ी किराए पर ले लेंगे, वहाँ गाड़ी अलाउ नहीं होती, वो यानी कि उसके एरियाज़ हैं, हदूद हैं मस्जिद हराम के इर्द गिर्द के, उतनी तक वो गाड़ी जाती है, फिर कोई गाड़ी नहीं जा सकती, सभी को पैदल जाना होगा। मरीज़ों को अलबत्ता व्हील चेयर की इजाज़त होती है, बल्कि जो बूढ़े हों, मरीज़ हों या भारी भरकम शख्सियात हों, ऐसों को मशवरा है कि अगर कोई और आपके साथ ऐसे रुफका हैं जो संभाल सकते हैं तो व्हील चेयर यहीं से ख़रीद कर ले जाएं, अच्छी वाली देख कर, और उसको चलाने की आप प्रैक्टिस करवा लें, वरना वहाँ वो आपको कल्टी कर देगा चलाएगा तो, या कंकर पे वो ज़ोर से चलाएगा तो हो सकता है पहिया ही टूट जाए उसका। तो यहाँ चलाने की प्रैक्टिस करके अगर ले जाएंगे ना, व्हील चेयर यहाँ पैसों की बचत होगी,
हवाई जहाज़ में भी ये वजन में नहीं होता, ये मुफ्त जाती है व्हील चेयर लगेज करवाने में। तो ये यहाँ से ख़रीद कर ले जाने में गालिबन सस्ती होगी। पापा इसमें बड़ी अच्छी आपने रहनुमाई फरमाई कि यहाँ चला लिया जाए। व्हील चेयर वाले जितना दीगर हाजियों को तकलीफ़ पहुँचाते हैं, कईयों के पैर छलनी कर देते हैं और वो बेचारा सफ़र है जब सारा सफ़र तकलीफ़ में गुजारता है क्योंकि चलाने की प्रैक्टिस किसी को नहीं होती, वो आगे चलने वाले हाजी के पैर में मार देते हैं। तो व्हील चेयर वालों की बारगाह में अर्ज़ है कि वो अपनी व्हील चेयर पर जहाँ पैर रखने की जगह है अपने वतन से व्हील चेयर ख़रीद लें और वहाँ फोम लगा लें ताकि अगर किसी को टक्कर भी लगे तो वो जो सिरिया है या वो लोहा है किसी के पैर में लगने की बजाय वो फोम लगा हुआ होगा तो उस बेचारे हाजी को तकलीफ़ से निजात मिल जाएगी। हरमैन तैयबैन की रिहाइश गाँव के वाशरूम में इंग्लिश कमोड होते हैं, कुर्सी नुमा वो कुंडी होती है। वतन से इनका इस्तेमाल सीख लीजिए वरना कपड़े पाक रखना नहायत दुश्वार होगा। किसी का दिया हुआ पैकेट खोलकर चेक किए बगैर हरगिज साथ मत लीजिए। अगर कोई ममनुआ चीज़ निकल आई तो मतार यानी एयरपोर्ट पर मुसीबत में पड़ सकते हैं। हवाई जहाज़ में अपनी ज़रूरत की अद्वियात मा डॉक्टरी सनद अपने गले के बैग में रखिए ताकि इमरजेंसी में आसानी रहे। ज़बान और आँखों का कुफले मदीना लगाइए। अगर बिजला ज़रूरत बोलते रहने की आदत हुई तो गीबतों तोहमतों दिलाजारियों वगैरह गुनाहों से बचना दुश्वार रहेगा। इसी तरह आँखों की हिफाजत और अक्सर निगाहें नीचे रखने की तरकीब ना हुई तो बदनिगाही से महफूज रहना नहायत मुश्किल होगा। हरम में एक नेकी लाख नेकी और एक गुनाह लाख गुनाह है। हरम से मुराद सिर्फ मस्जिदुल हराम नहीं, तमाम हुदूद हरम है। नमाज में अक्सर मुहर्रम के सीने या पेट का कोई हिस्सा खुल जाता है, इसमें किसी किस्म की कराहत नहीं क्योंकि एहराम में ये खिलाफ मोहताद यानी खिलाफ आदत नहीं और इसका ख्याल रखना भी बहुत दुश्वार है। अलबत्ता पेड़ों का हिस्सा नहीं खुलना चाहिए, ये नहीं खोल सकते, ये खोलना हराम है गैरों के सामने इन्हें लोगों के सामने। कफन आबे जमजम में भिगो कर लाना अच्छा है कि इस तरह मक्के मदीने की हवाएं भी इसे चूम लेंगी। निचोड़ने में यह एहतियात करनी मुनासिब है कि इस मुकद्दस पानी का एक कतरा भी गिरकर नाली वगैरह में ना जाए, किसी पौधे वगैरह में डाल देना चाहिए। आब जमजम शरीफ अपने वतन में भी छिड़क सकते हैं। तवाफ और सई करते हुए बाज़ औक़ात हज की किताबों के औराक गिरे पड़े नजर आते हैं, मुमकिन सूरत में उनको उठा लीजिए मगर तवाफ में काबे को पीठ या सीना ना हो इसका ख्याल रखिए। अलबत्ता किसी की गिरी पड़ी रकम या बटवा वगैरह ना उठाइए। चंद बरस पहले एक पाकिस्तानी हाजी ने दौरान तवाफ हमदर्दी में किसी की गिरी हुई रकम उठाई, रकम वाले को गलत फहमी हुई और उसने पुलिस के हवाले किया और बेचारा अरसे के लिए जेल में डाल दिया गया। यह हिकायत मुझे किसी ने सुनाई थी। हिजाज़े मुकद्दस में नंगे पांव रहना अच्छा है मगर घर और मस्जिद के हम्माम और रास्ते की कीचड़ वगैरह में चप्पल पहन लीजिए। नीज गर्द आलूद और मेले कुचले पांव लेकर मस्जिदैन करीमैन बल्कि किसी मस्जिद में भी दाखिल ना हो। अगर सफाई नहीं रख सकते तो बगैर चप्पल मत रहिए। मुस्तअमल यानी इस्तेमाली चप्पल पहनकर बेसिन पर वजू करने से एहतियात कीजिए कि अक्सर नीचे पानी बिखरा होता है। अगर चप्पल नापाक हुए तो अंदेशा है कि चींटे उड़कर आपके लिबास वगैरह पर पड़े। ये जहन में रहे कि जब तक चप्पल या पानी या किसी भी चीज़ के बारे में यकीनी तौर पर नजिस यानी नापाक होने का इल्म न हो वो पाक है। मीना शरीफ के इस्तिंजा खानों के नल में आमतौर पर पानी का बहाव काफ़ी तेज़ होता है, प्रेशर बहुत होता है, लिहाजा थोड़ा थोड़ा खोलिए ताकि आप छींटों से महफूज रह सकें। मदीना के पाँच हरूफ की नस्बत से सामान के बैगेज के लिए पांच मदनी फूल। नंबर एक दस्ती सामान के लिए मजबूत हैंड बैग। नंबर दो लगेज करवाने के लिए बड़ा बैग लीजिए, इस पर बड़े मार्कर पेन से नाम और पता और फोन नंबर वगैरह लिख लीजिए। नीज कोई निशान लगा लीजिए, मसलन स्टार बना लिया,
चांद तारा बना लिया। मजीद अपने बेगे के लोहे के हलके वगैरह में रंगीन कपड़े की धज्जी या लेस की छोटी सी पट्टी नुमाया करके बांध दीजिए। नंबर 3, बैग पर ताला लगा लीजिए मगर एक चाबी एहराम के बेल्ट की जेब में और एक दस्ती बैग में यानी हैंड बैग में रख लीजिए, वरना चाबी गुम हो जाने की सूरत में जद्दा कस्टम में बड़े बड़े कैंचों के जरिए काट कर बैग खोलते हैं, आप इससे टेंशन में आ जाएंगे। नंबर 4, अटैची केस यानी दस्ती बैग के अंदर भी नाम पते और फोन नंबर की चिट डाल दीजिए। दोनों ट्राली बैग यानी पहिए वाले हों तो सहूलत रहेगी। हम जब चल मदीना काफिला बनाते थे ना तो हम स्पेशली बैग जो है ये उसके बनाते थे, तालपत्रियों के बनवाते थे ताकि बिल फर्ज इसको ओहद शरीफ पर ज्यारत के लिए ले जाए ना कि चल तू भी मजे लूट ओहद शरीफ के, और ये बेताब होकर हाथ से सरक जाए और लोटपोट करता हुआ कलावाजियां खाता हुआ अगर जमीन मदीना चूम ले तब भी ये चाक गरीबान ना हो। हाँ भाई मोहब्बत वालो दीवाने भी यही है, मोहब्बत वाले भी यही है, सारे यही है बाबा। क्योंकि अगर ये रेगजीन का हुआ या कोई और इसमें तो हो सकता है कि ये शहीद हो जाए बेग। सल्लू अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। कानून के मुताबिक तमाम सफारी कागजात बहुत पहले से तैयार करवा लीजिए, मसलन हेल्थ सर्टिफिकेट। ये आपको हाजी कैंप में गर्दन तोड़ बुखार का टीका लगवाने और पोलियो वैक्सीन के कतरे पिलाए जाने के बाद मिलेगा। अगर इसमें किसी किस्म की कमी हुई तो आपको जहाज पर सवार होने से रोका जा सकता है या जद्दा शरीफ के मतवार पर भी रुकावट पेश आ सकती है। हिफाजती टीका रवानगी से सिर्फ 2-4 रोज कबल लगवाना खास फायदा मंद नहीं, 15 दिन कबल लगवा लेना बेहद मुफीद रहेगा, वरना मुबारक सफर की गेमा गेमी में खतरनाक बल्कि जानलेवा बीमारी का खतरा रहेगा। नीस कानूनन लाजमी न सही मगर फ्लू और हेपाटाइटिस के टीके भी लगवा लेना आपके लिए बहुत बेहतर है। इन तिब्बी कार्रवाइयों को बोझ मत समझिए, इसमें आपका अपना भला है। अक्सर ट्रेवल एजेंट या कारवान वाले बगैर किसी तिब्बी कार्रवाई के घर बैठे ही हेल्थ सर्टिफिकेट फराम कर देते हैं जो कि आपकी सेहत के लिए नुकसानदेह होने के साथ साथ आखिरत के लिए भी नुकसानदेह, यानी धोखा हराम और जहन्नम लेने वाला ये काम है। ट्रेवल एजेंट कसदन दस्तखत करने वाला डॉक्टर और जानबूझकर गलत सर्टिफिकेट लेकर इस्तेमाल करने वाला हाजी या मोतमिर यानी उमरा वाला सभी गुनाहगार और अजाब नार के हकदार हैं। जिन्होंने इस तरह के काम किए हों वो सब सच्ची तौबा करें। सल्लू अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। हवाई जहाज से बाबुल मदीना ता जद्दा शरीफ तकरीबन 4 घंटे का सफर है। अब यह कि मरकजुल औलिया वाले अपना हिसाब लगा लें, इस्लामाबाद वाले अलग हिसाब लगा लें, क्योंकि मैंने बाबुल मदीना का बताया ये मदीने का दरवाजा है। तो बहरहाल ये कि हवाई जहाज से बाबुल मदीना ता जद्दा शरीफ तकरीबन 4 घंटे का सफर है, और दुनिया में कहीं से भी आप सफर करें हवाई जहाज में दौरान परवाज मीकात का पता नहीं चलता, लिहाजा अपने घर से तैयारी करके चलिए। अगर वक्त मकरू ना हो तो इहराम के नफल भी घर पर ही पढ़ लीजिए और इहराम की चादरें भी घर ही से पहन लीजिए, अलबत्ता घर से एहराम की नियत ना कीजिए, तैयारे में नियत कर लीजिए, क्योंकि नियत करने के बाद लब्बैक पढ़े से आप मुहरिम हो जाएंगे और पाबंदियां एहराम की शुरू हो जाएंगी, और हो सकता है कि किसी वजह से परवाज में ताखीर हो जाए। मुहरिम
एयरपोर्ट पर खुशबूदार फूलों के गजरे भी नहीं पहन सकता, इसलिए पाकिस्तान से सफ़र करने वाले यूं भी कर सकते कि हैराम की चादरों में मलबूस या रोज़मर्रा के लिबास ही में तशरीफ लाएं। हवाई अड्डे पर भी हमाम, वजू खाना और जाय नमाज का अहतमाम होता है, यहीं अहराम की तरकीब फरमा लीजिए। मगर आसानी इसमें है कि जब तैयारा यानी हवाई जहाज फ़ज़ा में हमवार हो जाए उस वक्त नियत और लब्बैक की तरकीब कीजिए। हाँ, जो इल्म रखते और अहराम की पाबंदियाँ निभा सकते हैं वो जितनी जल्दी मुहर्रम हो जाएंगे उन्हें अहराम का सवाब मिलना शुरू हो जाएगा। खबरदार, हवाई जहाज में अक्सर सेंट से तरबतर टिश्यू पेपर का छोटा सा पैकेट दिया जाता है, अहराम वाला उसे हरगिज़ ना खोले। अगर हाथ पर खुशबू की ज़्यादा तरी लग गई तो दम वाजिब हो जाएगा, कम लगी तो सदका। अगर तरी ना लगी, हाथ सिर्फ खुशबूदार हो गए तो कुछ नहीं। तो काश ये एयरलाइनों वाले खुसूसन हज फ्लाइट्स में इसका ख्याल रखें और ये पैकेट ना दें। और उम्रे के फ्लाइट्स भी रमज़ानों में तो खासकर बहुत होते हैं, तो ऐसे मौके पर या जिनका पता है कि ये उम्रे पर जा रहा है या हज पर जा रहा है उनको ये पैकेट ना दें कि ये बेचारे बेख्याली में हो सकता है खोल देते हों और फिर ये इनके लिए इन मसाइल का सामना होता हो। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हमद वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हमद वन निअमत लक वल मुल्क ला